नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एलकफ ऑरेंज कफ सिरप के बारे में, जो कि खांसी के लिए उपयोग में लाया जाता है। आज की वीडियो में हम जानेंगे इस सिरप के क्या क्या यूजेस हैं, बेनिफिट्स हैं, कंपोजिशन, प्राइस और इसको कितनी मात्रा में लिया जाता है। साथ ही एलकफ सिरप के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो आज की वीडियो में आपको एलकफ ऑरेंज कफ सिरप की पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पर अगर हम सबसे पहले इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर ब्रोमेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg में होता है, जो कि एक प्रकार का म्यूकोलाइटिक एजेंट है। ये बलगम को पतला करने का काम करता है, जिससे कि खांसी में आराम हो जाता है। और जो इसके अंदर टर्बुटालिन है, यह इसमें 1.25 मिलीग्राम में होता है, और यह एक ब्रोंकोडायलेटर होता है। यह सांस नली और मांसपेशियों को आराम पहुंचाता है, जिससे व्यक्ति को सांस लेने में आसानी हो जाती है। और इसके अंदर जो अगला कंटेंट्स है वो है ग्यूफेनेसिन। ये इसमें 50 मिलीग्राम में होता है, और ये जो है ये एक एक्सपेक्टोरेंट होता है। यह बलगम को बाहर निकालने का काम करता है। तो कुछ इस तरीके से एलकफ सिरप जो है वो कार्य करता है। तो अगर हम इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो ये आपको 93 रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाता है। और इस सिरप को एल्केम लेबोरेटरीज कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, और ये आपको 100 ml की पैकिंग में मिल जाता है। अगर हम बात करें इसके यूजेस की तो इसका इस्तेमाल जो है, यदि किसी व्यक्ति को खांसी आ रही हो बलगम वाली, तो इस सिरप का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है, और ये जमे हुए बलगम को बाहर निकाल देता है, जिससे कि खांसी में आराम मिल जाता है। इसके अलावा कुछ एलर्जिक प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कि नाक से पानी बहना, आँख से पानी बहना, बार बार छींके आना, सांस लेने में दिक्कत होना। तो इस सिरप के इस्तेमाल से ये सारी समस्याएं जो हैं ये ठीक हो जाती हैं। और अब जान लेते हैं इसकी डोजेस के बारे में। तो एक एडल्ट व्यक्ति को 10 ml दिन में 2 से 3 बार दिया जा सकता है, और इस सिरप को इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। उसके बाद ही इस सिरप का इस्तेमाल करें, क्योंकि डोज जो है वो बॉडी वेट और एज के अकॉर्डिंग अलग अलग होती है। तो अब जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो साइड इफ़ेक्ट्स में व्यक्ति को जी मिचलाना, उल्टी आना, चक्कर आना, मुंह सूखना, पेट में दर्द होना, नींद आना, दस्त होना, ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं ये इस सिरप के हो सकते हैं। ये साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं ये किसी किसी को होते हैं, सभी को नहीं होते हैं। तो ये थी हमारी आज की जानकारी एलकफ ऑरेंज कफ सिरप के बारे में। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।